अस्सलाम वालेकुम सभी दोस्तों को हमारी तरफ से ईद मुबारक हो। तो करते हैं हम आज का व्लॉग शुरू। तो अभी सुबह के 8 बज चुके हैं, हम जा रहे हैं ईद नमाज़ पढ़ने। अभी हम गाइस ईद नमाज़ पढ़ने जा रहे हैं। तो मुझे सर्दी लग गई थी, मैंने जैकेट मंगवा के जैकेट भी लगवा ली, क्योंकि मुझे आदत है ना यार, गर्मियों की बाहर रहता हूँ। तो अभी जैकेट पहन ली मैंने। तो अभी हम जा रहे हैं। अभी हम आज की नमाज़ पढ़ेंगे, ईद नमाज वहाब साहब की ज़ियारत पर, जो कि वहाब खान। तो चल रहे हैं। देखो ये छोटा मौलवी साहब है, ये इससे छोटा है, ये इससे छोटा है। बस पढ़ना क्या गल सोचना ना, आदत है अपनी मस्जिद का बंद रखनी, तो और कितने पढ़ना टॉप पे चढ़ के। लाइव तो नहीं डाल रहा है, बाकी सब कुछ ठीक है। नहीं यार ना कहना यूट्यूब पर। सुभान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर। तो हाँ जी भाई लोग, आज का व्लॉग यार इधर ही ख़त्म करते हैं, क्योंकि बारिश भी लग गई थी। मैंने सोचा चक्कर वक्कर लगाएंगे इधर उधर, तो बारिश बहुत लग गई है यार, इसीलिए आज का व्लॉग आधा ही बन सका। तो और मेरी तरफ से आप सभी को ईद मुबारक, घर वालों को भी ईद मुबारक। तो ये देखिए गाइस, बारिश लग गई यार बहुत, इसीलिए। तो गाइस ईद नमाज़ पढ़ के हम आ गए घर, क्योंकि बारिश की वजह से मौसम थोड़ा ख़राब हो गया था। तो वो एंजॉय वगैरह करते, लेकिन बाहर नहीं निकल पाए। तो बड़े इंशाल्लाह बड़ी धूमधाम से ईद नमाज़ पढ़ लिया हमने इंशाल्लाह रहमान। तो सबसे बड़ी बात यह है कि हम ईद पे ना घर पहुँच गए अच्छी तरीके से। तो गाइस आज का व्लॉग हम यहीं पे ख़त्म करते हैं। तो अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना। तो सभी दोस्तों को मेरी तरफ से ईद मुबारक हो। तो आज का व्लॉग हम यहीं पे ख़त्म करेंगे। अपने दोस्त चौधरी शकील ड्राक व्लॉग्स को दीजिए इजाज़त। खुदा हाफिज़।